वेस्टर्न देशों के कांपने लगे पैर एससीओ के समिट के बाद यूरोप के देश बोला यूरोप और अमेरिका के लिए जागने का वक्त। अगर हमने फॉरेन पॉलिसी को चेंज नहीं किया तो हम बहुत कुछ दांव पर लगा देंगे। जी हाँ दोस्तों, इस वक्त की बहुत ही बड़ी खबर आ रही है यूरोपियन देश फिनलैंड के प्रेसिडेंट से। फिनलैंड के प्रेसिडेंट आए हैं जिनका नाम है एलेक्स टब, और उन्होंने कहा है कि यूरोप और अमेरिका को अब अपनी कोऑपरेटिव फॉरेन पॉलिसी के लिए ध्यान देना होगा, और खासकर भारत और ग्लोबल साउथ के अंदर, नहीं तो वो बहुत कुछ लूज कर सकते हैं। हाल ही में चाइना के अंदर जो एससीओ की मीटिंग है वो रिमाइंडर है ग्लोबल वेस्ट के अंदर कि उनके लिए क्या दांव पर लग गया है। दोस्तों, एससीओ की मीटिंग जब हुई तो भारत के प्रधानमंत्री ने जिस गर्मजोशी से रशिया और चाइना के लीडरों से हाथ मिलाया, यह गर्मजोशी ग्लोबल वेस्ट के देशों के लिए बड़ी हैरानी की बात है। भारत एक ग्लोबल साउथ का लीडर बन चुका है और मल्टीपोलर वर्ल्ड के लिए अपने देश की डेवलपमेंट का रास्ता साफ कर रहा है। दोस्तों, ना तो यूरोप भारत के काम आता है, ना ही चाइना भारत के काम आता है। भारत को बनना है बादशाह स्वतंत्र कंट्री जो अपने देश के एक आत्मनिर्भर बना सके, और यही कारण है कि ये जो वेस्टर्न कंट्रीज की गुलामी है इससे अपने आप को निजात दिला सके। यही कारण है कि इस बैलेंस को बनाने के लिए भारत की सरकार एससीओ की मीटिंग के अंदर चाइना के साथ कंधे से कंधा जोड़कर खड़ी है और वेस्टर्न कंट्रीज को दिखा रही है कि आपकी मोनोपोली ज्यादा देर नहीं चलेगी। अगर आप हमारा साथ नहीं दोगे तो एससीओ के लिए एक चाइना रशिया के दरवाजे हमारे पास खुले पड़े हैं, और हम अपने देश की डेवलपमेंट के लिए अब और ज्यादा इंतजार नहीं कर सकते। दोस्तों, वेस्टर्न कंट्रीज ने लगातार भारत को मूर्ख बनाया, और इतना समय हो गया है ये अपनी नीतियों के चलते भारत को गुलाम बनाकर रखना चाहते हैं। भारत यूएनएससी के अंदर बराबरी का हक मांगता है, लेकिन फिर वहां पर रोड़े अटका दिए जाते हैं। लेकिन इन्हें कहा जाता है कि यूएनएससी के रूल रेगुलेशन को आप बदल दो, तो वो रूल रेगुलेशन ये नहीं बदलते। और ग्लोबल साउथ की आवाज भारत बना है जब से, तब से भारत को ग्लोबल साउथ के देशों का सपोर्ट मिला है, और यही कारण है कि अब भारत जिस भी पलड़े पर चला जाता है उस पलड़े का पासा जो है भारी हो जाता है। आप क्या कहेंगे दोस्तों? सुनिए फिनलैंड के प्रेसिडेंट की ये स्टेटमेंट। What we saw with the Shanghai Cooperation Group is what we have been seeing in the sidelines for a longer time. There's an attempt to undermine the unity of the global West. And my message, not only to my European colleagues, but especially to the United States, is that if we don't drive a more cooperative or dignified foreign policy with especially the global South, the likes of India, we're going to lose this game. So I think this meeting in China on Sunday and Monday is a good reminder to all of us in the global West what is at stake. We're trying to preserve the remnants of the old order, and that's what it's all about.